दोस्तों, अगर आपके गाड़ी लोड नहीं ले रही होगी और चलने में कुछ अजीब आवाज़ करेगी तो हमें सलेंसर को ऐसे ही जलाना होगा ताकि उसमें का कचरा बाहर आ जाए, तभी हमारा सलेंसर ठीक हो पाएगा। तो दोस्तों, आप भी ऐसे ही कीजिए और आपको जब तक उसमें से पूरा कचरा ना गिर जाए तब तक जलाते रहना है। हमारा देखिए आग ऊपर वाले हिस्से से धुआं निकलेगा और नीचे वाले हिस्से से आग लगेगा। तो आप भी ध्यान रखिए, ऐसे ही आप भी सिलेंसर जलाकर और गाड़ी का आवाज़ चेंज कीजिए। दोस्तों, आप लोगों को दिख रहा होगा कि आवाज़ हमारा कितना अच्छा हो गया है, पहले से बहुत ही अच्छा। तो ऐसे ही सिलेंसर को रिपेयर कीजिए।